हेलो, जय श्री राम, जय श्री खाटू श्याम जी की। क्या हाल है जी सभी का। ये देखिए हम आपके लिए बहुत ही बढ़िया हिटाची के एसी लेके आए हैं। क्रूज कंपनी का है। 1.5 टन 1.5 टन 5 स्टार। ऑनलाइन 36,890, हमारा 32,890 प्राइस है। बहुत ही बढ़िया। और 50 डिग्री एक्सप्रेस कूलिंग, मतलब इसमें 50 डिग्री तक भी कूलिंग अगर होगा तो करेगा। ट्रिपल लेयर रिफ्रिजरेशन, रस्ट ओयर, 10 ईयर कंप्रेसर वारंटी। ये देखिए ये हिटाची का है। ऐसे ही 1.5 टन 5 स्टार हैवी ड्यूटी में 43,990 ऑनलाइन, हम 39,990 का दे रहे हैं। ऐसे ही एक ये वाला मॉडल है हिटाची का, ये नॉन इन्वर्टर में है। फिक्स स्पीड भी कह देते हैं इसको। 1.5 टन 3 स्टार, ऑनलाइन 39,990 रुपये, हमारा 34,490। तो बहुत ही बढ़िया एसी है। ये स्प्लिट एसी है हिटाची के। हमारे पास और विंडो एसी भी आए हुए हैं, लॉयड के, गोदरेज के, हैवेल्स लॉयड, और इसमें वोल्टास के भी है। 1.5 टन 5 स्टार विंडो एसी। आप आ सकते हैं हमारी शॉप है परी एंटरप्राइजेज, कुरुक्षेत्र डान रोड, बैक साइड ऑफ बर्गर जंक्शन, कैथल। थैंक यू।